नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल सोहन क्लिनिक में। दोस्तों, बिना देरी किए हुए ही आज इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको हम आज वीडियो में बार बार हो रही किसी भी व्यक्ति को सूखी खांसी, बार बार बलगम की समस्या, गले में खरखराहट, सांस लेने में तकलीफ़, इन सभी समस्याओं को कुछ कारण होते हैं कि इन समस्याएं अपने आप से उत्पन्न हो जाती हैं, जो इस प्रकार से हैं। जैसे आपका अगर इस्नोफिल काउंट नॉर्मल स्तर से ज़्यादा हो गया हो, आपको धूप से एलर्जी हो गई हो, खान पान से एलर्जी हो गई हो, मौसम से एलर्जी हो गई हो, आदि कुछ कारणों से ये समस्याएं अपने आप से उत्पन्न हो जाती हैं। दोस्तों, हम आपको कुछ मेडिसिन के बारे में अपने एक्सपीरियंस के अनुसार बता रहे हैं, जिनका आप उपयोग करके इन समस्याओं का समाधान हो सकता है। पेंटाप 40 मिलीग्राम एक गोली खाली पेट सुबह में आपको लेना है। डेयरी फार्म 150 मिलीग्राम एक गोली सुबह, एक गोली शाम को खाना खाने के बाद लेना है। ओमना कार्टिल 20 मिलीग्राम एक गोली सुबह, एक गोली शाम को खाना खाने के बाद लेना है। एजीवेंट 250 मिलीग्राम एक गोली सुबह, एक गोली शाम को खाना खाने के बाद लेना है। टैक्सिन 200 मिलीग्राम एक गोली सुबह, एक गोली शाम को खाना खाने के बाद लेना है। मोन्टिनल एक गोली शाम को खाना खाने के बाद लेना है। तथा दोस्तों, आपको एक सिरप लेना है एम्ब्रोडिलियस, 10 ml सुबह, 10 ml शाम को खाना खाने के बाद पीना है। दोस्तों ऐसे ही नए नए वीडियो को देखने के लिए, नए नए मेडिसिन की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को शेयर करें। अगले वीडियो तक मिलने तक धन्यवाद, नमस्कार।